सो अब इस फ्रिज को अलविदा करने का टाइम आ गया। मुझे यहाँ एक क्लॉथ रखना पड़ता तो दोनों साइड का पानी लीक बहुत होता था। हाँ, मेरे शौहर ने इसी के ऊपर न्यू फ्रिज की लगा दी। सो अब इसको खाली करूँगी। सो अब मैंने फ्रिज ऑन कर दी। दिस वॉज अ सरप्राइज जो मैं आपको बताना चाह रही थी कि मैं घर में कुछ आने वाला है। सो दिस वॉज अ सरप्राइज अबाउट अ न्यू रेफ्रिजरेटर। तो मैंने इसको ऑन कर दी हूँ। बिस्मिल्लाह। सीधा कूलिंग अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा है। स्पेस अच्छा है। दिस इज द ट्विस्ट साइज बॉक्स। इसको बस फिल करो और ट्विस्ट कर दो तो जमी हुई आइस ये बॉक्स में आ जाएगी। एंड दिस इज यू कैन सी ये द बीप। मतलब ज्यादा देर रेफ्रिजरेटर ओपन रखोगे तो भी बीप होगा। देखो इट्स शोइंग दिस। कैन यू सी? ब्लर हो रहा है ना, पता नहीं क्यों दिख रहा है। ज्यादा देर से ओपन रखी हूँ ना मैं आपको दिखाने के लिए, इसलिए। सो ये है द बिकॉज है। ओके, यहाँ पे भी ये शेल्फ है। ये सिंगल साइड पे डबल फुल फिल फॉर एक्स्ट्रा सॉस की बॉटल्स के लिए। इसको बंद कर दूँ, मैंने टिंट करता रहेगा। बिस्मिल्लाह करते हैं अनटेपिंग से। बिस्मिल्लाह। बहुत अच्छी तरह अच्छे क्वालिटी के टेप निकलते। एक और चीज है, इन लोगों ने टेप के आगे ये डबल रैप किया हुआ है ताकि पुल करने आसानी हो। कोई भी जरा ज्यादा देर ऑन रखा, फ्रिज को ओपन रखा तो इट्स टेपिंग बहुत अच्छी की हुई है। मुझे पता है जहां से पुल कर सकते हैं वहां पे ये डबल रैप किया हुआ ताकि पुल करने के लिए आसानी हो। But I can't shut it up now. यहाँ से सेकेंड। सो मुझे ये ड्रॉ निकालना पड़ा बिकॉज इसकी टेपिंग इस तरह। सो जब अगर आपको एक्स्ट्रा ड्रॉ नहीं चाहिए ये वाला, सो इसके ऊपर शेल्फ है, ग्लास शेल्फ। कोई चीज़ ऐसी रखनी जिसमें ड्रॉ में नहीं रख सकते तो ड्रॉ निकाल दो, शेल्फ यूज कर। For light cheese, not heavy. God, it's too high. बहुत ही बेहतरीन तरीके से टेप से ओहो वाकई बहुत हार्ड सेलो टेप है। This one
ऐसे रहने दो, छोड़ो। ओके, न्यू है तो थोड़ा बहुत एक हाथ मार लूं। और दूसरी बात ये, बंद करना पड़ा इसको क्योंकि ये ओपन रख के क्लीन करना या ओपन कंटिन्यू रख के स्टफ भरना इट्स इम्पॉसिबल, क्योंकि बहुत ज़्यादा टी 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 चाइल्ड लॉक का अलार्म बज रहा था, इसलिए ना मुझे इसको मैंने सोची थी कि ऑन रख के इसको क्लीन कर लूंगी और एक हाथ मार लूंगी चीजें रखने से पहला। ये अच्छे बैग के लिए ये निकालूंगी नहीं, मैं थर्माकोल रहने दूंगी जब तक टिकते हैं तब तक। डन। सोची थी इसको ऑन रख के, देखो है ना हैंड फिंगरप्रिंट्स है ना लोगों के, सोची थी इसको ऑन रख के सारा स्टफ रख दूंगी, पर ऑन करके स्टफ रखना इज इम्पॉसिबल बिकॉज चाइल्ड लॉक अलार्म बार बार कंटिन्यू बीप आउट हो रहा था। सो आई थॉट इससे बेहतर है ऑफ करके सामान रख दूँ। तो चलो बिस्मिल्लाह करती हूँ। Face mask.
और ये था बॉक्स पूरा भरा हुआ लीची से, जो मेरे भाई इंडिया से लाया था। पूरा ऊपर तक भरी हुई थी, मैंने ख़त्म कर दी, थोड़ी बची है। आई फिनिश दिस। एलोवेरा यहाँ, पाइनएप्पल, कर्ड, दही, जैम, ginger garlic paste, jalapeno, okay, rainbow, condensed milk, mixed chocolates, जिन चीज़ों को एक्स्ट्रा कूलिंग की ज़रूरत है वो यहाँ चीज़ सॉस फॉर एक्स्ट्रा कूलिंग स्टफ आई एम प्लेसिंग देयर, एंड नॉर्मल कूलिंग आई प्लेस ओवर हियर माय फेस स्क्रबर्स एंड ऑल फेस प्रोडक्ट्स, sauces, and this is the face product. Lemon water, होममेड इमली की चटनी। ये तो हर घर में ज़रूरी, खासकर इंडिया में तो यहाँ कहीं फिट नहीं हो रही। ओह गॉड, ऊपर ही रखना पड़ेगा, यहाँ पीछे साइड पे बहुत वजन है इसमें। ओके, दिस इज इंडियन पर्सन रेफ्रिजरेटर, किसी इंडियन का रेफ्रिजरेटर है। सो यू मस्ट हैविंग ऑल दिस स्टफ। ब्रिटिश का नहीं है कि कोल्ड ड्रिंक्स पड़े हैं, वो जो आजकल टिकटॉक पर बहुत सारे कोल्ड ड्रिंक्स है, रिफ्रेशमेंट्स है, ये है, चॉकलेट्स है। ये इंडियन का रेफ्रिजरेटर है। यू विल मस्ट हैव दिस ऑल। अमूल, जैम, कॉफी, स्पाइसी सॉस, अदरक लहसुन, जिंजर गार्लिक पेस्ट, एंड इमली की चटनी, एंड अभी और भी बाकी है, मिंट चटनी, फ्रेश क्रीम। अब यहाँ पे जाएगी कुछ इंडियन चीजें। ये गोश्त इंडियन फुल्की, इंडियन फुल्की दही बड़ी, सब इसको रिफिल करके इसको टक इन कर दूंगी। अभी आइस क्यूब रेडी हो जाएगी तो सिर्फ इसको टक करना है, ये इसके अंदर क्यूब्स आ जाएंगे रेडी। फ्रोजन फ्रूट्स, cheese, frozen sweet corn, Indian sweets, which is just eaten like ice cream, frozen.
इंडियन स्वीट, पाकिस्तानी स्वीट्स। जब भी कैन रखे तो कैन भी वॉश करके रखे, क्योंकि टॉप पे कभी भी जब भी पैक होता है तो कितने दिनों तक पड़ा होता है, तो कोई इंसेक्ट्स या कोई भी चीज मकड़ी हो या रैट्स हो। मैंने नेट पे देखी थी कि इन पे भी वॉश करके रखा करो, क्योंकि इन पे भी इंसेक्ट्स या कोई भी रैट्स या चलते होते तो फिर हम यूं ही पी लेते, तो उसको वॉश करके रखा करो। मैं हर चीजों को वॉश करके रखती हूँ, और खासकर एग्स को भी, अंडों को भी। कितने डिफरेंट शेड है ना, ग्रीन, लाइट रेड, डार्क रेड, मरून, और एक मैंने ब्लैक देखी और इससे भी डार्क रेड देखी। ग्रोसरी करने गई थी, चलो पहले फ्रिज छोटा था तो टेंशन होती थी। इसको थोड़ी देर भीगने दूंगी, फिर बाद में फ्रिज में रखूंगी। भीगने से थोड़ा मेल वेल सब डस्ट निकल जाता है। फिर थोड़ा हाथ से साफ करूंगी, फिर बाद में फ्रीजर में रखूंगी, फ्रीज में रखूंगी और फ्रीजर। खाली भिगा कर रखने से कुछ नहीं होता, इसको अच्छे से वॉश करना ही पड़ता है। वरना नहीं तो आप यूँ उसको सारे ग्रेप्स को अलग करके ऐसे भी वॉश कर सकते हैं, पोलाइटली, दबा दबा के नहीं, पोलाइटली। तो पानी खराब निकला। तो हर चीज़ वॉश करके फिर फ्रिज में रखो, फिर भले चलते फिरते खा लो। अब मैं ये पानी फेंकूंगी नहीं, अभी पानी को मैं ना अपने झाड़ में डालूंगी, फिर उसको रख दूंगी भर के ग्लास किसी वेस्ट बर्तन में, फिर उसको मॉर्निंग में झाड़ में डालूंगी। ये देखो कितना गंदा पानी निकला ग्रेप्स में से, है ना, केमिकल होते हैं, डस्ट होता है। इसको इसमें इसी में रख दूंगी।
अब जो बस है ये से मैं ही हुई बाहर रहने दूँ, चलते फिरते खा दूँगी। अच्छे से पैक करके फ्रिज में रख दूँगी। अच्छे से इसको वॉश करना है, अच्छे से वॉश करना की गंदगी लगी हुई होती है, टॉयलेट लगा हुआ होता है, कभी ब्लड लगा हुआ होता है, तो अच्छे से क्लीन करना चाहिए इसको। हाथों में लेके है सॉफ्ट प्लास, आराम से, ज़्यादा जोर से नहीं कि टूट जाए। इसको क्लीन करना है। दिख रहा है गंदगी लगी हुई है।